वैसे दोस्तों आजकल इंडिया में सबसे ज्यादा जर्मन शेफर्ड और रॉटविलर को पाला जाता है। वहीं कुछ लोग पिटबुल को भी पालना पसंद करते हैं, लेकिन कहीं न कहीं इंडिया में आज भी शहरों से ज्यादा गाँव में देसी कुत्ते पाले जाते हैं, क्योंकि विदेशी कुत्तों का खर्च देसी कुत्तों के मुकाबले काफी ज्यादा होता है। वहीं विदेशी कुत्तों की केयर भी काफी ज्यादा करनी पड़ती है, इसलिए आज भी इंडिया में देसी कुत्ते काफी ज्यादा पाले जाते हैं, क्योंकि ये कुत्ते आपकी परेशानियों को समझ सकते हैं, इसलिए ये आपके बासी खाने से भी संतुष्ट हो जाते हैं। वहीं ये मरते दम तक आपकी सेवा में लगे रहते हैं। वहीं कुछ लोग इन्हें पालने से ज्यादा इन्हें मारना पसंद करते हैं। वैसे दोस्तों क्या अपने देसी डॉग के साथ ऐसा करना चाहिए? कमेंट करके